दोस्तों, इंडिया ने फिर कर दिखाया। बारिश भले ही आखिरी मुकाबले को रोक गई हो, लेकिन जीत का ताज टीम इंडिया के सिर पर ही सजा है। 5 मैचों की टी20 सीरीज में भारत ने ऑस्ट्रेलिया को 2-1 से पछाड़कर सीरीज अपने नाम कर ली। अगर आज ऑस्ट्रेलिया जीत जाता तो सीरीज ड्रॉ हो जाती, और अगर मैच होता और भारत जीत जाता तो 3-1 से पूरी बाजी मार लेता। इस पूरे सीरीज में जिसने सबका दिल जीता वो है अभिषेक शर्मा। धमाकेदार प्रदर्शन के दम पर उन्हें मिला प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट का खिताब। भारत की जीत और अभिषेक के जलवे दोनों ने बना दिया ये सीरीज यादगार। जुड़े रहिए राजू क्रिकेट न्यूज के साथ, जहां हर खबर मिलेगी सबसे पहले, सबसे तेज।